गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ खुदा ताला के फजल करम से आप खुश खुरम होंगे और मेरी खुदा ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश खुरम रहें। दोस्तों, आज हम एक नए मसले के मतलब जो इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा होता है, सर्दियों के मौसम में बहुत मसला होता है और वैसे तो गर्मियों में भी हो सकता है, लेकिन सर्दियों के मौसम में ये मसला ज़्यादा बढ़ जाता है। उसको बोलते हैं डस्ट एलर्जी। दोस्तों, हमारे इस चैनल पर जो लोग नए आए हैं वो हमारे इस चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वॉच करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि हमारी इस वीडियो से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, डस्ट एलर्जी का होम्योपैथिक में मुकम्मल इलाज है। इसकी अलामत और इसकी इलाज के मुतल्लिक़ जानेंगे कि होम्योपैथिक में इसका किस तरह मुकम्मल इलाज किया जा सकता है। बार बार खांसी आना, सांस की तकलीफ़ होना, चंद दिनों बाद, चंद हफ्तों बाद, चंद महीनों के बाद मर्ज़ दोबारा लौट आता है। ये जो हमारा जिस्म का इम्यून सिस्टम होता है ये बहुत ताकतवर होता है। ये हमें हर किस्म की बीमारियों से बचाता है, लेकिन जब हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, इसमें कभी कभी ख़राबी आ जाती है तो हमें मुख्तलिफ़ बीमारियां घेर लेती हैं। इसी तरह डस्ट, गर्दो गुबार, मट्टी की वजह से छींकें शुरू हो जाती हैं। तो अगर डस्ट, गर्दो गुबार की वजह से कोई प्रॉब्लम हो तो इसको डस्ट एलर्जी बोलते हैं। इसकी अलामत ये हैं कि सर्दी लगना शुरू हो जाती है, छींकें आना शुरू हो जाती हैं, नज़ला ज़ुकाम, सांस की तकलीफ़, सांस मुश्किल से आता है। तो अगर ऐसी कैफियत हो तो ये डस्ट एलर्जी के ज़मरे में आता है। अगर इसका प्रॉपर इलाज ना किया जाए तो ये आगे बढ़कर दमा की कैफियत इख्तियार कर लेता है। शुरू में कुछ कदरे म्यूकस फेफड़ों में जम जाती है, आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ती रहती है। अब 100 में से 30 लोग इस बीमारी का शिकार हैं। होम्योपैथिक में बहुत ही मुजरब मेडिसिन है जिससे इसका मुकम्मल ट्रीटमेंट हो जाएगा। पोथोस मेडिसिन है। ये मेडिसिन एक पौधे से बनाई जाती है। शुरू में ये एलर्जी को कम करती है, इम्यून सिस्टम को ठीक करती है और आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल तौर पर शफा याब कर देती है। इसकी अलामत है सीटी किसी आवाज़ आना, नाक बहना, सांस की तकलीफ़ होना। ये इसकी ख़ास अलामत हैं। ये लगातार पेशेंट के हिसाब से अगर तो थोड़े अरसे का कोई 2, 4, 6 महीने से डस्ट एलर्जी हो तो ये पोथोस इस्तेमाल की जाए, चंद हफ्तों में मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगा। अगर ज़्यादा मसला हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें तो उसके मुतल्लिक़ मैं आपको इसकी तफसील बता दूंगा। और इसका एक कंपाउंड है, BM की मेडिसिन है, BM का 26 नंबर, साथ ये इस्तेमाल करें। 26 नंबर 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर, 10 शाम। और पोथोस क्यू फॉर्म में यूज़ करना है। क्यू फॉर्म में आधे कप पानी में 20 कतरे सुबह, 20 दोपहर, 20 शाम, 3 टाइम इस्तेमाल करने। बफज़ल खुदा चंद हफ्तों में मरीज़ मुकम्मल तौर पर शफा याब हो जाएगा। गॉड ब्लेस टू ऑल।